तो ये भी कर सकते हो, और नहीं तो ऐसे हमने डाला हुआ है नाम नंबर दिखाएंगे फार्म। लाल कलर की डाई लगानी है तो कान पे डाई लगाता जाए। डाई भी कई कलर की आती है ना। देखो ये लाल दवा का यूज, ये लाल दवा तो सब जानते हैं, ये लाल दवा यार ये तो नीली है। हाँ नीली तो पिलाने वाले में इतनी डालनी पड़ेगी बस, और कम जा से। ये बकरी का ये बकरी को नहीं, आधे लीटर में डालनी पड़ेगी इतनी आधे लीटर पानी। अब ये हल्का सा लाल है वो, एक चुटकी अभी घुरौना निकाले जाओ। ये तो पिलाने का तरीका, इतने ऐसे पानी को पिलाना है आधे लीटर में, आधे लीटर में नहीं, ऐसा घोल होना चाहिए पानी का पिलाने वाला। ज्यादा गहरा होगा तो नुकसान करेगी। अच्छा इतना हल्का पिला सकते हो पानी। और एक का है के लिए सर जी, ये पानी में इन्फेक्शन खत्म करने के लिए बरसात में नुकसान नहीं करती। चूना सर, चूना अलग चीज है, ये अलग चीज है। चूना तो बरसात में काम नहीं करता है, कम काम करता है। और बरसात में जो अंदर को इन्फेक्शन को यही करेगी। चूना तो बाहर से जिससे कीड़े वायरस बैठे होते हैं, तो वायरस पे ऊपर चूना डालोगे तो सूख जाता है वायरस और मर जाता है। जहर खाने से नहीं मरता चूने को, चूने में जहर थोड़ा ही होता, वो तो सुखाने से मरता है। और अगर आपको किसी का सफाई करना है थन साफ करने के लिए, तो थोड़ा सा और डाल दो उसमें। ये काला घोल बन गया, ये सफाई का बन गया। काले सफाई, ये सफाई का काला घोल, ठीक सफाई वाला ऐसा लगेगा। थन वगैरह धोने के लिए, हाथ साफ करने के लिए, सैनिटाइज करने के लिए ऐसे करना है। पिलाने वाला बना दिया। अब इसमें लेप करना है, कहीं मुंह पे मुँह हो जाते हैं फुंसी वगैरह, तो आधा पानी करके थोड़ा सा और डाल दो, वो लेप हो गया। तो ऐसे तीन तरह के सामान, पीने के लिए, साफ करने के लिए, हाँ, और थन साफ करो, या किसी का चोट लगे या वो भी साफ कर सकते हैं, और अपने हाथ भी ऐसे साफ कर सकते हैं उससे। और लेप लगाने के लिए, हाँ, वो लेप लगाने के लिए की तरह ना। हाँ, तो ये बहुत काम की चीज़ है और सस्ता पड़ता है सबसे। सरकारी हॉस्पिटल में मिलता है सर? नहीं, 10 रुपये का भाई, 10 रुपये का पैकेट आएगा। 10 रुपये का पैकेट है, मैंने को दिखा था 10 रुपये का है। जो लिक्विड आता है डाल दो, लिक्विड डाल दो, लिक्विड आता डाल दो, तो उसके कोई मतलब नहीं है, ये फायदा करेगा। ये उसी को दुश्मन है, वायरस का दुश्मन है। ये 10 रुपये का ही आता है। 10 रुपये का बहुत है। 10 रुपये का 6 महीने चलेगा। टेंथ के उसमें चुटकी 2 उंगली से 10 बार। 1 ग्राम है सर, 1 ग्राम पानी। हाँ, तो 2 उंगली से कम से कम 1 ग्राम पानी में 2 उंगली से खा लो। 1 ग्राम पानी, ड्रम पानी मतलब 200 लीटर। 200 लीटर। ये इकट्ठा पिलाना तो 2 चुटकी उसमें डाल। 2 चुटकी नहीं, एक ही चुटकी का उसी में पूरा लाल हो जाए। अच्छा जी, इसका आपने कुछ बताया था ना कि कितना पड़ना है लीटर में, लीटर के हिसाब से मैं बता ना चुटकी कलर दो कलर तो सामने बता। पिलाने में अब मानिए 100 बकरी है, एक चुटकी मतलब थोड़ा करके हल्की थोड़ा सा ही लाल हो जाता है, पूरा लाल हो जाएगा। एक बार ड्राम में छोड़ दिया, जैसे पाइप लगा रखा आपने पानी पीने के लिए, तो वो उसी में से पिएगी। उसी में से पिएगी। इकट्ठा ही बन जाएगा ना पीने वाला, तो अपने आप लाल हो जाएगा। तो पूरा थोड़ी से ही पूरा लाल हो जाएगा।